स्वागत आपका नई वीडियो में। तो हमारे पास है आईफोन 11 जिसमें कि चार्जिंग प्रॉब्लम है। ये चार्जिंग नहीं चल रही, इसमें बिल्कुल चार्ज नहीं है। और मैं आपको दूसरे फ़ोन में चार्जर लगा के चेक कराता हूँ कि चल रहा है चार्जर। तो इसमें चार्जिंग नहीं चल रही। तो आइए, मैं आपको भी बारीक चिमटी ले लेनी है और इसके जैक के अंदर से डस्ट निकालनी है। ये देखिए आप, बहुत ही ज़्यादा डस्ट है इसके अंदर। ये देख सकते हैं आप इस पर कितनी ज़्यादा डस्ट है इसके अंदर। इसकी वजह से हमारे जैक में चार्जर नहीं जाता अंदर और चार्जिंग हो नहीं पाती। अच्छे से साफ़ करेंगे। हम थोड़ा सा पेट्रोल लेंगे, पेट्रोल के साथ इसको साफ़ करेंगे अच्छे से अंदर से। बहुत अच्छी तरह साफ़ करना है आपने ये, ताकि जितनी भी डस्ट हो इसके अंदर से वो निकल जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं जैक अंदर से साफ़ हो चुका है। तो देखते हैं इसमें चार्जिंग लगा के कि चार्जिंग हमारी चली है नहीं चली। इसमें चार्जिंग लगा के तो जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारा बैटरी चार्जिंग होने लगी है, पहले नहीं हो रही थी। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम आपके लिए लाते हैं ऐसी मज़ेदार वीडियो जिसमें आप अपने फ़ोन को खुद ठीक कर सकते हो।